कल जो हमने गड्ढों के पास खंभे पटके थे वो दारू पी के कोई तोड़ देगा ऐसा तो हमने सोचा भी नहीं था। कहानी को शुरू से लेकर आखिरी तक समझने के लिए हमारे इस व्लॉग को पूरा देखिए। इसी के माध्यम से आपको पूरी कहानी समझ में आएगी। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि हम जंगल में पेड़ लगा रहे हैं और वहाँ पर काम चल रहा है। हमारी इस जर्नी में जुड़ने के लिए हमें अभी फॉलो कर ले, जिससे कि हम आगे भी ऐसे ही काम करते रहेंगे। सबसे पहले तो हम वहाँ आकर रेत गिट्टी से आधी ट्राली भर लेते हैं और उसके बाद सीमेंट में लेकर रेत गिट्टी के माल को काट लेते हैं। माल को काटने के बाद तुरंत ही वहाँ तालाब के पास जाकर उसमें पानी डाल लेते हैं, क्योंकि पानी के बिना तो हमारा काम अधूरा ही रहेगा। हर जगह पानी की ही आवश्यकता है। और वहाँ से जैसे ही आगे बढ़ते हैं, उबड़ खाबड़ रास्तों में ट्रैक्टर हिलोरे खा के चल रहा था तो पूरे माल में पानी पानी हो गया था। और आप लोगों ने ऐसे ट्रैक्टर में माल पहली बार ही देखा होगा। और फिर हम वहाँ पहुंचकर सभी खंभों में सीमेंट डाल देते हैं ताकि खंभे और भी मजबूत हो जाए, और इन टूटे हुए खंभों को यहीं पर छोड़ देते हैं और आगे की ओर बढ़ जाते हैं। एक एक तगारी से गड्ढे में माल कूड़ने में काफी टाइम लग रहा था, इस कारण ट्रैक्टर में से ही डायरेक्ट गड्ढे में माल कूड़ने की नाकाम कोशिश करते हैं और हमारा ये आइडिया सक्सेसफुल भी हो जाता है। और रेत में जैसे ही फावड़ा मारा उसमें से एक जहरीला बिच्छू निकला, जिसे नजरअंदाज करते हुए हम ट्राली को भर लेते हैं। सीमेंट वाले भैया के घर पे पहुंचकर सीमेंट भर के हम सीधे पहुंच जाते हैं तालाब के पास, और तालाब के पास ही पूरे कट्टों को उंडेल लेते हैं और कट्टों उंडेल के वही माल काट लेते हैं और माल काट के एंड टू एंड वहीं से पानी डाल लेते हैं माल में। हमारा ये व्लॉग ज्यादा लंबा न हो जाए इस कारण मैं आपको जल्दी जल्दी अपनी गतिविधियां बता रहा हूँ। वहाँ से जाते टाइम उबड़ खाबड़ रास्तों के होने के कारण टंकी का पूरा पानी ट्राली में जा रहा था और मायूस होकर उसमें टपड़ाना पड़ा हमें। फिर भी पानी डट नहीं रहा था और वहाँ पहुंचकर पूरी ट्राली का माल ही खुटा देते हैं खम्भों में डाल के, और ये सभी काम करते करते हमें शाम हो जाती है। इसी के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, और आप जो लास्ट तक बने रहे इसके लिए दिल से धन्यवाद आपको। ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखे हमेशा।